दोस्तों क्या आप भी स्नैपचैट पर कोई वीडियो रिकॉर्डिंग करते हो या दोस्तों रील बनाते हो तो आपकी रील तो सेव हो जाती है लेकिन आपकी आवाज़ सेव नहीं होती है। मतलब दोस्तों आपकी आवाज़ जो है वो रिकॉर्ड नहीं होती है। तो ये दोस्तों प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा आती है। ठीक है जी। तो ये प्रॉब्लम कैसे सोल्व होगी, मतलब आपकी आवाज़ कैसे आएगी, यही दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ। इसीलिए आपको वीडियो लास्ट तक देखना है, तभी आपको समझ आएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मोबाइल फ़ोन को ओपन कर लेना है और जैसे दोस्तों ये स्नैपचैट है तो आपको क्या करना है, स्नैपचैट पर क्लिक करके रखना है ऐसे थोड़ी देर। तो उसके बाद में दोस्तों ये बीच वाला ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, तो आपको क्या करना है, इस पर ऐसे क्लिक कर लेना है ऐसे। तो क्लिक कर लोगे तो वैसा इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। ठीक है जी। वीडियो पूरी ध्यान से देखना है। तो सबसे पहले दोस्तों नोटिफिकेशन है, ठीक है जी, इसको दोस्तों अलाउ कर लेना है अगर आपका अलाउ नहीं है। उसके बाद में दूसरे नंबर पे दोस्तों लिखा है परमिशन, तो आपको क्या करना है, परमिशन पर क्लिक कर लेना है ऐसे। तो यहाँ पर दोस्तों अलाउड लिखा हुआ है, तो हमने दोस्तों कैमरा को अलाउ करके रखा हुआ है। ठीक है जी। लेकिन दोस्तों हमारी आवाज़ क्यों नहीं रिकॉर्ड होती है, तो यहाँ पर दोस्तों लिखा हुआ है नॉट अलाउड। ठीक है जी। तो यहाँ पर लिखा हुआ है माइक्रोफोन, मतलब ये दोस्तों आवाज़ होता है, जो हमारी माइक होती है वो दोस्तों हमने अलाउ करके रखा ही नहीं हुआ है, इसलिए आपकी आवाज़ रिकॉर्ड होती नहीं है। तो आपको दोस्तों क्या करना है, इस पर क्लिक कर लेना है ऐसे। तो क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, सबसे ऊपर वाले पे क्लिक करके रख लेना है ऐसे, इस पर क्लिक कर देना है मतलब। उसके बाद में आपको बाहर को आ जाना है। तो बाहर आ जाओगे तो यहाँ पर दोस्तों देखो, यहाँ पर हमारा अलाउ हो गया है। ठीक है जी। यहाँ पर अलाउ लिखा भी हुआ है। उसके बाद में आपको क्या करना है, बाहर आ जाना है, इसको बैक कर लेना है, बाहर को आ जाना है। तो उसके बाद में क्या करना है दोस्तों, स्नैपचैट पर क्लिक कर लेना है ऐसे। तो क्लिक कर लोगे तो यहाँ पर आपका कैमरा खुल जाएगा। ठीक है जी। तो यहाँ पर बहुत सारे आपको फ़िल्टर देखने को मिल जाएंगे। ठीक है जी। आप जो चाहो फ़िल्टर भी लगा सकते हो। वैसे तो दोस्तों मैं ज़्यादातर ये वाला फ़िल्टर यूज करता हूँ। ठीक है जी। अगर कोई मैं रील बनाता हूँ तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको वीडियो रिकॉर्डिंग करके दिखाता हूँ आवाज़ के साथ। ठीक है जी। तो इस पर हम क्लिक कर लेते हैं ऐसे। तो हेलो दोस्तों, नमस्कार हैं, क्या हाल चाल है, उम्मीद करता हूँ अच्छे ही होंगे। तो हमने दोस्तों ये रील रिकॉर्ड कर लिया। दोस्तों नमस्कार हैं, क्या हाल चाल है, उम्मीद करता हूँ अच्छे ही होंगे। तो उसके बाद में दोस्तों क्या करना है, जब आपकी रील रिकॉर्ड हो जाएगी तो यहाँ सेव लिखा हुआ है, तो आपको सेव पर क्लिक कर देना है ऐसे। उसके बाद में दोस्तों ये आपकी फ़ोन की गैलरी में सेव हो जाएगी। उसके बाद में आपको कहना बैक कर लेना है, बाहर को आ जाना है। बाहर को आने के बाद दोस्तों फ़ोन की गैलरी में आ जाना है। जैसे हमारा ये गैलरी है आपके फ़ोन में ऐसे ही होगा, इस पर क्लिक कर लेना है ऐसे। तो यहाँ पर दोस्तों हमने जो अभी वीडियो रिकॉर्डिंग किया हूँ वो यहाँ पर आ गई है, ये देखो, ये देखो। तो हेलो दोस्तों, नमस्कार हैं, क्या हाल चाल है, उम्मीद करता हूँ अच्छे ही होंगे। तो दोस्तों ऐसे ही आप रील बना सकते हो और अपनी आवाज़ में बना सकते हो। चाहो तो दोस्तों गाना भी लगा सकते हो, चाहो तो आप अपनी आवाज़ में रील रिकॉर्ड कर सकते हो। ठीक है जी। फ़िल्टर भी बहुत मस्त मस्त हैं। तो दोस्तों वीडियो में कुछ सीखने को मिला तो एक प्यारा सा लाइक कर लो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि ऐसे वीडियो हमारे चैनल पर आती रहती है। और दोस्तों कमेंट करके बताना आपको वीडियो कैसी लगी है और आप वीडियो कहाँ से देख रहे हो। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।